साथ एक पेशेंट है। इनको दिक्कत क्या है, इनको काफ़ी टाइम से पेन है और जैसे ही ठंड आती है वैसे ही इनका जो है कमर में अकड़न शुरू हो जाती है और अकड़न के साथ साथ इनको सीवियर पेन होता है। इवन इनको करवट बदलने में और इन सब में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो जो हमने डायग्नोस किया इनका, एज यूजली इनका जो कोर है काफ़ी ज़्यादा वीक है और जो सेक्रल जो है एसआई जॉइंट जो इनका है वो काफ़ी ज़्यादा स्टक हो रखा है। इसकी वजह से इनको काफ़ी ज़्यादा इशूज़ हो रहे हैं। और अगर हम बात करें रोटेशन की स्पाइन की, तो काफ़ी ज़्यादा रोटेशन में है इनकी L5। खड़े हो जाइए। ठीक लग रहा है? बेटर है पहले से? पहले से बेटर है। ठीक है सर।